गाइस, कभी ना तो कभी आपको हिचकी आता ही होगा और वह ठीक भी हो जाता होगा। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी हिचकी कितने दिनों में ठीक हो जाती है, तो आप कहेंगे 1 दिन, 2 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन। लेकिन इतिहास में एक ऐसा व्यक्ति भी था जिसकी हिचकी 78 सालों तक, जी हाँ गाइस, 78 सालों तक नहीं रुकी। उस व्यक्ति का नाम चार्ल्स ओस्विन था, जो अमेरिका का रहने वाला था, जिसकी हिचकी 1922 में शुरू हुई और 1990 में जाकर रुकी और ठीक 1 साल बाद 1991 में उसकी मृत्यु हो गई। ऐसे अमेजिंग फैक्ट के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर कर लाइक का बटन दबाना ना भूलें।